गाइस दिस इज़ द पैकेजिंग जो कि आपको मिलता है अगर आप apple.com से डायरेक्ट बाय करते हैं तो मैं आपको पूरा एक्सपीरियंस बताने वाला हूँ हाउ इट इज़ गोना बी. सो लेट्स जस्ट रिमूव दिस पैकेजिंग फर्स्ट. I am really excited about this one, so मैं इसको रख देता हूँ साइड में and let's just peel it off. Oh my god, here we have it. Look at this. This is the MacBook Pro 14-inch with the M1 Pro processor. यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे तरीके से इसका पैकेजिंग देखने को मिल जाती है. We have the MacBook Pro का logo over here, and here we have the MRP which is 2,79,900 rupees. Without any further ado हम कर लेते हैं इसके सील को ओपन. Satisfying AF. इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ guys. Let's just flip it. Here we have the MacBook itself. इसको रख देता हूँ मैं साइड में. Let's check with what else do we get. So this is the USB Type-C to MagSafe cable which is braided. So that is really nice. Then we have this envelope. और उसके बाद आपको ये देखने को मिल जाता है. This is the 96 watt charger जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ा है. मैं इन सब चीज़ों को रख देता हूँ साइड में and let's just peel off the plastic of this MacBook. Alright, so guys कर लेते हैं हम इसको unwrap. Here we have the MacBook embossed into it, and this is not actually plastic, this is actually paper. And guys, this looks really nice. Oh my god, look at this. काफ़ी ज़्यादा portable है guys ये, and it is quite thick to be honest. हम कर लेते हैं इसको सबसे पहली बार boot, and as you know जैसे ही मैं इसके flap को ऐसे उठाऊंगा, इसके lid को जैसे ही मैं उठाऊंगा, it will boot for the first time. Alright, so guys, let's do it. Here you go. मैं इसके स्क्रीन के प्रोटेक्शन को भी हटा देता हूँ. Oh my god, look at this. And अभी तक इसका जो नॉच है हमें दिख नहीं रहा है क्योंकि ब्लैक स्क्रीन है इसलिए. It has started and it says Namaste. So guys अब मैं इसको कर लेता हूँ setup and then we'll continue with the video. Alright, so guys मैंने अब अपने MacBook Pro को सेटअप कर लिया है और इसे मैं पिछले कुछ हफ्तों से यूज़ कर रहा हूँ. And here are my impressions and I have divided all of my observation into pros and cons. सबसे पहले हम बात कर लेते हैं pros की. सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में. तो oh my god, the display on this device is hands down the best display I've ever seen on a laptop. It is simply the fact guys, इतना ज़्यादा best display मैंने आज तक किसी और लैपटॉप में बिल्कुल भी नहीं देखा है. And it is one of the best feature that about this display, and the 120 Hz is really good as well. And guys ये जो लैपटॉप है काफ़ी ज़्यादा पोर्टेबल भी है, and by portable I mean it has got a lot of ports. और guys पोर्टेबिलिटी के बारे में बात करें तो in the real sense it is portable but not as portable as the 13-inch MacBook Pro, the M1 MacBook Pro. उससे थोड़ा ज़्यादा ये हैवी हो जाता है गाइस, तो आपको थोड़ा सा कैरी करने में उतना ज़्यादा आसानी नहीं है, बट you can manage it, but it is not that easy to carry as compared to the 13-inch, which is fine for me because the battery is bigger and the ports are back, so I don't really complain about that. So हम बात कर लेते हैं इसके स्पीकर्स के बारे में. तो आपको बता दूं कि इसके जो स्पीकर्स हैं they are the best in the business. मैंने इतने अच्छे स्पीकर्स आज तक किसी भी लैपटॉप में नहीं देखे. एंड गाइस इसमें काफ़ी ज़्यादा एक आपको फुल सिग्नेचर साउंड देखने को मिल जाता है. इट इज़ नॉट एज लाउड एज द 16-inch. मैंने 16-inch वाला मॉडल का भी स्पीकर्स को ट्राई किया हुआ है, बट गाइस फॉर वन पर्सन इन अ सिंगल रूम it is more than enough. It is decently loud, but not as loud as the 16-inch, but I really like the speaker on this one as well. And guys, talking about good things, let's talk about the trackpad. And guys, this is my first ever MacBook, जैसा कि मैंने आपको बताया था. तो the trackpad is really good. बहुत ही ज़्यादा अच्छा मुझे trackpad का experience लगा. I did not think कि मुझे इतना ज़्यादा जल्दी से used to हो जाऊँगा, but I am really used to the trackpad now. तो मैं इतना ज़्यादा used to हो चुका हूँ इसके trackpad से कि मैं full videos edit कर लेता हूँ सिर्फ trackpad की मदद से. नहीं तो मुझे हमेशा अपना MX3 माउस यूज़ करना पड़ता था इससे पहले, जब भी मैं अपने Mac Mini को यूज़ करता था या फिर जब भी मैं अपने लैपटॉप वगैरह को यूज़ करता हूँ. तो I don't really use the trackpad, but on this one the trackpad is really good that I have got used to it, और मैं ज़्यादा इसे प्रीफर करता हूँ यूज़ करने के लिए ओवर अ माउस. हम बात करें इसके बिल्ड क्वालिटी, तो इसका बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है. इट इज़ कम्प्लीटली मेड आउट ऑफ मेटल. कहीं पे भी आपको चीज़ फीलिंग नहीं देता है गाइज.
ऑब्वियसली इट इज़ अ 2,80,000 का लैपटॉप, तो ऑब्वियसली इसमें चीप फीलिंग आनी भी नहीं चाहिए। एंड एप्पल डज डिलीवर ऑन द बिल्ड क्वालिटी, आई वुड हैव टू से दैट। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है गाइज। एंड द एम्बॉस्ड मैकबुक प्रो ब्रांडिंग ऑन द बॉटम इज़ अ रियली गुड थिंग। इस प्रोज की बात करते गए हम सबसे लास्ट प्रो जो मुझे अभी तक मैंने इसमें नोटिस किया है वो गाइज फास्ट चार्जिंग। जी हाँ, फास्ट चार्जिंग काफ़ी ज़्यादा एक लाइफ सेवर थिंग है गाइज, बिकॉज यू जस्ट हैव टू प्लग इट इन एंड 30 मिनट्स में आपका 50% तक चार्ज हो जाता है, फ्रॉम 0 to 50 in 30 minutes, which is a really good thing considering it has a really big battery as well. And speaking about battery, let's move on to cons. So guys, जैसे मैंने आपको बताया फास्ट चार्जिंग काफ़ी ज़्यादा एक प्रो है इसका, वैसे ही इसका जो बैटरी लाइफ है इट इज़ अ कॉन इन माई ओपिनियन, बिकॉज गाइज इसमें जो एप्पल के एडवर्टाइज बैटरी लाइफ है दैट इज़ 16 hours एंड इट इज़ नो वेयर क्लोज टू इट। गाइज मैं अपने वीडियो एडिटिंग वगैरह में वीडियो एडिटिंग के टाइम में गाइज बहुत ही ज़्यादा जल्दी ये ड्रेन आउट हो जाता है इफ़ आई हैव नॉट प्लग्ड इट इन। तो गाइज अराउंड इसमें आप 5 घंटे के आसपास ये वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। सो दैट एज फार एज आई हैव टेस्टेड इट। और गाइज जूम कॉल वगैरह अगर आप जूम कॉल जूम मीटिंग्स अटेंड करते हैं तो इसमें भी अराउंड 1.5 hours में ये 20-25% तक गिर जाता है। तो दैट इज़ अ बमर इन माई ओपिनियन, जबकि एप्पल इसे एडवर्टाइज करता है कि इसमें आपको 16 hours की बैटरी लाइफ देखने को मिल जाती है, विच इन माई टेस्टिंग वॉज नॉट द केस। बट गाइज अगर आप उसके 16 hours की बैटरी लाइफ के नीचे देखें टर्म्स एंड कंडीशन में तो उसमें लिखा हुआ होता है कि गाइज ऑफलाइन वीडियो अगर आप उसमें प्लेबैक करेंगे तब आपको 16 hours की बैटरी लाइफ देखने को मिल जाएगी। आई डोंट नो हु इज़ वॉचिंग 16 hours ऑफ स्ट्रेट वीडियो, वो भी ऑफलाइन। मतलब आपको वीडियो उसमें लोकली स्टोर होना चाहिए। आप वेब से आप वीडियो यूट्यूब वगैरह से नहीं देख सकते हैं। लोकली अगर आपको वीडियो उसमें स्टोर्ड है तब आपको 16 hours देखने को मिल जाएंगे। एंड आई डोंट रियली नो हु इज़ डूइंग दैट on a machine this powerful. And talking about power, let's talk about the main thing which is powering this bad boy, which is the M1 Pro processor. And guys, I have to say काफ़ी ज़्यादा एक बड़ा इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिल जाता है अगर आप एक M1 से भी अगर आप अपग्रेड कर रहे हैं। तो जैसे कि मेरे पास इससे पहले एक M1 Mac Mini था, उसके बाद मैंने इसमें M1 Pro में अपग्रेड किया। एंड गाइज आई हैव टू से द परफॉर्मेंस इज़ अ रियली ह्यूज जंप। बट जितने लोग बता रहे हैं गाइज कि बहुत ही ज़्यादा माइंड ब्लोइंग परफॉर्मेंस है, वो मुझे देखने को नहीं लगा। आई विल बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, क्योंकि जितने भी लोग कंपेयर कर रहे हैं वो कंपेयर कर रहे हैं एक्सपोर्ट टाइम्स को। बट वी स्पेंड मोर टाइम एज अ वीडियो क्रिएटर्स, वी स्पेंड मोर टाइम एडिटिंग द वीडियो ऑन द टाइमलाइन। एंड गाइज टाइमलाइन पे M1 Pro भी स्टटर कर रहा था ऑन माई सोनी का A7S III का फुटेज में। आई वॉज नॉट वेरी हैप्पी विद द वे द टाइमलाइन वॉज प्लेइंग। FCP में मैं गाइज एडिट करता हूँ और FCP में मुझे थोड़ा चॉपीनेस इसमें भी देखने को लग रहा था, ऑल्दो आई वॉज यूजिंग बेटर परफॉर्मेंस नॉट बेटर क्वालिटी, लेकिन तभी मुझे उसमें थोड़ा सा चॉपीनेस देखने को मिल गया। बट गाइज ज़रूर रेंडर टाइम जो है काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, बट आई स्पेंड मोर टाइम एडिटिंग द वीडियो देन एक्सपोर्टिंग इट। तो दैट इज समथिंग दैट आई हैव नोटिस्ड एंड दैट जो कि मैंने सोचा आपके साथ में शेयर कर देता हूँ, क्योंकि मोस्ट ऑफ द पीपल व्हाट दे आर डूइंग इज जस्ट शेयरिंग द एक्सपोर्ट टाइम्स और आपको बता दे रहे हैं कि कितना ज़्यादा परफॉर्मेंस अपग्रेड है। बट गाइस परफॉर्मेंस में अपग्रेड तो है, जी हाँ मैं मानता हूँ ये बात को, लेकिन वी स्पेंड मोर टाइम एडिटिंग द वीडियो एंड नॉट एक्सपोर्टिंग द वीडियो। तो दैट इज समथिंग दैट आई हैव नोटिस्ड, मैंने सोचा आपके साथ में शेयर कर देता हूँ। सो गाइस ये थे कुछ कॉन्स जो मैंने नोटिस किए। मूविंग ऑन, लेट्स टॉक अबाउट सम ऑफ द मिसिंग फीचर्स जो कि एप्पल को इसमें देना चाहिए था बट उन्होंने नहीं दिया। आई डोंट नो व्हाट दे वर थिंकिंग। एंड द फर्स्ट थिंग इज नो सेंटर स्टेज। गाइस इसका जो मैकबुक का जो वेब कैमरा है काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव्ड है। आई रियली लाइक द वेब कैम ऑन दिस डिवाइस, बट इसमें सेंटर स्टेज आपको देखने को नहीं मिलता है जो कि आपको iPads में देखने को मिल जाता है। अगर आपने iPad पे यूज़ किया हुआ सेंटर स्टेज तो यू नो व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट, कितना ज़्यादा एक किलर फीचर है गाइस ये। एंड इट इज़ नॉट हेयर, बट सरप्राइजिंगली स्टूडियो डिस्प्ले आया है उसमें उन्होंने दे रखा है। तो आई डोंट नो व्हाई दे डिड नॉट गिव इट ऑन द मैकबुक। और गाइस एक और फीचर जो मुझे लगा कि उन्होंने देना चाहिए था कि इतना बड़ा सा इसमें उन्होंने नॉच दे रखा है, इसमें उन्होंने आई डोंट नो व्हाई डिड नॉट गिव द फेस ID, क्योंकि आई डोंट थिंक कि आपको अगर आप सिर्फ आप इसमें वेबकैम लगाते हैं तो इतना बड़ा नॉच देने की जरूरत है। अगर आपने इतना बड़ा नॉच दिया ही है तो इसमें आप फेस ID भी दे दो यार, क्या ही जाता है। अगर सब मोर थिंग्स जो कि प्रो यूजर्स यूज़ करते हैं बट एप्पल ने उसे सैडली इसमें इंक्लूड नहीं किया, वो है गाइस जो सबसे लेटेस्ट आपको जो SD की जो टेक्नोलॉजी मिल जाती है UHS 3 की, जो इसमें सबसे ज़्यादा फास्टर स्पीड आपको देखने को मिल जाते हैं, वो उसमें नहीं है गाइस। इसमें SD कार्ड स्लॉट तो दिया है एप्पल ने बट इट इज़ UHS 2 सैडली। And guys, also the HDMI port on this one is just HDMI 2. इसमें आपको HDMI 2.1 जो कि लेटेस्ट वाला है वो आपको देखने को नहीं मिलता है। I don't know why they do it. You're charging a bomb for this. यार कुछ पैसे और बढ़ा लो, but you should have this option, right? So guys, those were some of the missing features on the MacBook Pro. Let's talk about the final verdict. Am I happy with this device? And hands down, I am so happy with this device. I have to say that this is one of the best purchases I have made in my life. Because इससे काफ़ी ज़्यादा मेरा जो लाइफ है बहुत ज़्यादा आसान हो गया in terms of editing on the go. Because I did not have a powerful machine जो कि मेरे साथ में कहीं पे भी travel कर सकता था। तो and guys, I have traveled with this so much. पिछले एक महीने जब से मेरे पास में ये है, I have traveled with it a lot. और मैंने फ्लाइट में, एयरपोर्ट पे, ट्रेन्स
जिसमें भी गाइज एडिटिंग करके देख लिया इससे एंड इट हैज़ बीन अ रियली ग्रेट एक्सपीरियंस ओवरऑल। मुझे काफ़ी ज़्यादा कुछ ज़्यादा कंप्लेंट्स है नहीं गाइज इस मैकबुक प्रो से। आई एम रियली satisfied with it and I would say if you have the money and if you want it you should definitely go for it. There's no laptop in this price range जो कि आपको इतने सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जिसमें with solid build quality, solid designs, solid performance. So that is a complete thumbs up from my side. If you want you can go for the M1 Pro MacBook Pro. So guys that's pretty much it for this video. मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए और अपने चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके प्रेस कर दीजिए। वीडियो को देखिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए यू गाइस हैव अ ग्रेट डे।